गाइस आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ लकड़ी की कुछ गजब की प्लेट। जी हाँ गाइस ये लड़का सबसे पहले लकड़ी को प्लेट की शेप में काट लेता है। काटने के बाद ये लड़का पीछे से शेप देना शुरू कर देता है। ये लड़का उसको लगड़ देता है। लगड़ने के बाद ये लड़का जब पीछे का पार्ट पूरा हो जाता है तो आगे से करना शुरू कर देता है। गाइस आगे से करने के बाद ये लड़का पूरी प्लेट को बारीकी से खींचना शुरू कर देता है। गाइस आगे वीडियो में बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, तो वीडियो को स्किप करने की गलती बिल्कुल भी मत करना। और गाइस अगर आप बॉय हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर आप गर्ल हो तो #गर्ल कमेंट में पिन करो। अगर आपने इन दोनों में से कुछ भी नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा कि आप वो हो। गाइस जब लास्ट का पार्ट बचता है तो ये लड़का उस प्लेट पे पेंट करना शुरू कर देता है। ये लड़का उस पे ब्राउन कलर का पेंट कर रहा होता है, जो कि देखने में बहुत ज्यादा ही अच्छा लग रहा होता है। गाइस आपको ये प्लेट अच्छी लगी कि नहीं कमेंट में पिन करें।